हाय फ्रेंड्स, आज हम आप लोगों को लीकोप सिरप के बारे में बताएंगे, जो कि एक एंटी हिस्टामिन एंड एंटीबैक्टीरियल दवा है जो बच्चों में प्रयोग किया जाता है। अब हम लोग जान लेते हैं इसको कौन सी कंपनी बनाती है। तो इसको मैनकाइंड फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा बनाया जाता है, जो कि 42 रुपये में प्रत्येक मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाता है। अब हम लोग इसको जान लेते हैं कि इसको किस किस कंडीशन में बच्चों को देंगे। जैसे सर्दी जुकाम खांसी हो, रनिंग नोज, ईचिंग, रेडनेस, स्किन रिएक्शन और एलर्जिक रिएक्शन में इसका प्रयोग करेंगे। अब हम लोग ये जान लेते हैं कि कितने साल तक के बच्चों को ये दवा दे सकते हैं। तो हम लोग सबसे पहले ये बता देते हैं कि ये 6 महीने तक के बच्चों में प्रयोग नहीं करेंगे। 6 महीने से लेके 1 साल तक के बच्चों में 2.5 ml BD दिया जाता है, यानी सुबह शाम। और 1 साल से 5 साल तक के बच्चों को 5 ml सुबह शाम BD दिया जाता है। अब इसको जान लेते हैं कितने ml में कितना mg ये दवा पाया जाता है। तो प्रत्येक 5 ml में ये 2.5 mg इसमें लियोसिटिजिन हाइड्रोक्लोराइड पाया जाता है। फिर भी इसको प्रयोग अपने मर्जी से ना करें, अपने डॉक्टर के सलाह के अनुसार इसका प्रयोग करें। तो